सूखी खांसी की समस्या को दूर करने का घरेलू नुस्खा। नंबर 1, 1 ग्राम सेंधा नमक और 125 ग्राम पानी को आधा होने तक उबालिए। सुबह शाम इस पानी को पीने से खांसी में आराम मिलता है। नंबर 2, खांसी आने पर सौंठ को दूध में डालकर उबाल लीजिए। शाम को सोने से पहले इस दूध का सेवन करने से कुछ दिनों में खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 3, शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर खाने से खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 4, गुड़ व अजवाइन को चूसने से इसमें फ़ायदा होता है। नंबर 5, गुड़ और पान के पत्ते का रस मिलाकर लें, इससे खांसी से राहत मिलेगी। नंबर 6, तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से भी खांसी खत्म होती है। नंबर 7, हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी में फ़ायदा मिलता है। नंबर 8, MSG का स्निप सिरप, जो कि मुलेठी व पुदीन हरे का बना है, और तुलसी ड्रॉप का सेवन खांसी व जुकाम के लिए गुणकारी है।